नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं सब सही है। कल हमारे लिए बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट दिन है। हमारा जो इलेक्शन हुआ है उसका रिज़ल्ट आने वाला है कल। 2024 में जो इलेक्शन हुआ है उसका रिज़ल्ट कल आने वाला है, तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट दिन है दोस्तों। आप सबको बहुत बहुत बधाई। हमारे देश में एक नया सरकार होने वाला है या हमारे मोदी जी वापस आने वाले होंगे, कल सब पता चल जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, चलते हैं आज के टॉपिक पे। आज का टॉपिक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, कृपया ध्यान से देखिएगा, कोई पॉइंट मिस मत कीजिएगा। मिस करेंगे तो आपको फिर पता नहीं चलेगा, वीडियो का कोई मतलब नहीं है, फिर आप मत देखिए। अगर मिस करना है तो मत देखिए। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं, अच्छा लगता है मेरा वीडियोस, तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक का बटन दबा दीजिएगा। चलिए दोस्तों, चलते हैं आज के टॉपिक पे। दोस्तों आज का टॉपिक है NEFT, RTGS और IMPS। ये तीनों चीज़ क्या है, उन तीनों में अंतर क्या है, क्या चार्जेस लगते हैं, कैसे फॉर्म फिलअप किया जाता है और कब करना चाहिए, क्या कितने अमाउंट जो है आप IMPS कर सकते हैं, कितना NEFT कर सकते हैं, कितना RTGS कर सकते हैं, यही सब बताएंगे दोस्तों। उसका फॉर्म फिलअप भी बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं कोशिश करूंगा अंत में जो है इसका फॉर्म फिलअप दिखाने के लिए। चलिए दोस्तों, चलते हैं टॉपिक पे। NEFT का मतलब हुआ नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। दोस्तों ये 24/7 अवेलेबल है। आपके मोबाइल से, आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो आप उससे कर सकते हैं। बैंक में जाके करेंगे तो एक फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। दोस्तों NEFT करने का कोई लिमिट नहीं है, मतलब आप 1 रुपये से लेके 1 करोड़ तक, 10 करोड़ तक आप NEFT कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। NEFT में क्या है कि वो हर एक घंटे में सेटल होता है। मतलब सारे बैंक, मान लीजिए सारे बैंक जो है NEFT कर रहा है, डाल रहा है, लेकिन वो जाके 1-1 घंटे बाद जो है, जो सर्वर है उससे क्लियर हो जाएगा। मतलब अभी एंट्री हुआ है तो 1 घंटा बाद जो है पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा। आपके अकाउंट में पैसा आने के लिए आपको कोई चार्ज नहीं लगेगा, लेकिन जो NEFT कर रहा है उसके लिए उसको चार्ज पे करना पड़ेगा। 10,000 तक जो है आप 2 रुपया और टैक्सेस देना पड़ेगा। 10,000 से लेके अगर आप 1 लाख रुपया तक करते हैं तो 5 रुपया प्लस GST देना पड़ेगा। 1 लाख से लेके 2 लाख तक अगर आप करेंगे तो 15 रुपया और प्लस GST देना पड़ेगा, और 2 लाख के ऊपर जो है 25 रुपया प्लस GST लगेगा। ये चार्जेस लगते हैं दोस्तों NEFT के लिए। अब दोस्तों हम आते हैं RTGS पे। RTGS का मतलब है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। रियल टाइम का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। जैसे ही बैंक में डाला, एंटर मारा और पैसा एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर हो गया, इसके लिए इंतजार नहीं करना पड़ता है। लेकिन RTGS में एक क्या समस्या है कि 2 लाख के नीचे आप RTGS नहीं कर सकते। आपको RTGS करना है तो 2 लाख या उसके ऊपर का ही अमाउंट को करना पड़ेगा। उसके नीचे का अमाउंट को करेंगे तो RTGS नहीं होगा, फिर वो NEFT हो जाएगा। इसका चार्जेस क्या है दोस्तों, 2 लाख से ऊपर करेंगे तो 25 रुपए प्लस GST, और 5 लाख के ऊपर करेंगे तो 50 रुपए प्लस GST लगता है। RTGS जो है एकदम रियल टाइम है, मतलब तुरंत एक जगह से दूसरी जगह पे आपके पैसे ट्रांसफर। तो दोस्तों दोनों का अंतर क्या आपको समझ में आ गया है। NEFT और RTGS में अंतर क्या है। NEFT बैचेस में जाता है, 1-1 घंटे के बैचेस में जाता है। NEFT का मिनिमम लिमिट नहीं है, मैक्सिमम लिमिट कुछ भी नहीं है। RTGS जो है तुरंत जाता है पैसा, बैंक में जैसे ही एंट्री किया, पोस्टिंग किया, पैसा जो है चला जाता है एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पे। ये बेसिक जो है दोनों में अंतर है। 2 लाख से ऊपर ही RTGS होगा, इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब आते हैं दोस्तों IMPS। IMPS का मतलब क्या है दोस्तों। IMPS का मतलब है इमीडिएट मोबाइल पेमेंट सर्विसेज। आप जो ये UPI करते हैं वो एक तरीके का IMPS ही हुआ। IMPS मोबाइल से किया जाता है, उसके लिए आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं है। आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है, भीम UPI है, पेटीएम है, गूगल पे है, जितने भी ये आप करते हैं उसी को IMPS बोला जाता है। IMPS इमीडिएटली पैसा एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट चला जाता है। इसमें 2 लाख तक की है, आप 2 लाख तक ही IMPS कर सकते हो। 2 लाख के ऊपर करना है आपको तो फिर वही NEFT RTGS करना पड़ेगा। आप बैंक में जाके कर सकते हैं फॉर्म फिलअप करके, नहीं तो फिर आप अपने इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड से आप IMPS, RTGS, NEFT आपको जो मर्जी आप कर सकते हैं। दोस्तों समझ में आ गया होगा। चलिए आपको फॉर्म फिलअप सिखा देते हैं, क्योंकि आप लोगों के, बहुत लोगों के पास जो है इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड और ये ID पासवर्ड नहीं होगा, तो आपको बैंक जाके करना पड़ता है। तो आप बैंक में जाएंगे, फॉर्म फिलअप कैसे होगा, क्या आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। ये फॉर्म फिलअप कैसे होगा वो मैं आपको पार्ट बाय पार्ट बताऊंगा, लेकिन इसके साथ आपको एक चेक भी देना पड़ेगा। चेक में आप लिखेंगे योर सेल्फ
NEFT और योरसेल्फ RTGS। आप जो भी करना चाहते हैं, अगर NEFT करना चाहते हैं NEFT लिखेंगे, RTGS करना चाहते हैं RTGS करेंगे, लेकिन योरसेल्फ लिखना पड़ेगा, योरसेल्फ NEFT और RTGS। और यहाँ पे जो बियरर शब्द होगा उसको आपको कार्ड देना पड़ेगा। सबसे ऊपर दोस्तों आपको यहाँ पे ब्रांच लिखना है, डेट लिखना है, आपका पैन कार्ड नंबर लिखना है, कितना अमाउंट का आप NEFT या RTGS करना चाहते हैं वो अमाउंट यहाँ पे लिखिए। जैसे मैंने यहाँ पे 3 लाख लिखा है, उसको आप वर्ड्स में लिखिए और यहाँ पे आप चेक नंबर दे दीजिए। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट वाला पार्ट है डिटेल्स ऑफ एप्लीकेंट और रेमिटर। मतलब जैसे मैं करना चाहता हूँ NEFT, तो यहाँ पे मेरा डिटेल्स होगा, मेरा अकाउंट नंबर होगा, जो चेक से मैं पेमेंट करना चाहता हूँ वो चेक नंबर होगा, चेक का डेट होगा, मेरा नाम, मेरा एड्रेस। आप एड्रेस नहीं भी लिखेंगे तब भी चलेगा, यहाँ पे आप एज पर बैंक अकाउंट लिख दीजिए और नीचे आप लिखेंगे आपका मोबाइल नंबर। ये लिख के ये आपका पहला पार्ट ख़त्म हो जाता है जो एप्लीकेंट का है। इसके बाद दोस्तों आता है डिटेल्स ऑफ बेनिफिशियरी, मतलब जिनके पास आप ये पैसा भेजना चाहते हैं वो आपका बेनिफिशियरी हो गया, तो आपको उनका अकाउंट डिटेल्स देना पड़ेगा। जैसे मैं मिस्टर विराट कोहली को पैसा भेजना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे लिखा हूँ बेनिफिशियरीज नेम मिस्टर विराट कोहली, उनका अकाउंट नंबर, और दोबारा कंफर्म करिए आप, रिकन्फर्म योर अकाउंट नंबर। तो विराट कोहली का अकाउंट नंबर जो मैंने यहाँ पे दिया है उसको मैं दोबारा लिखूँगा ताकि रीचेक हो जाए। फिर बैंक का नाम, जैसे उनका अकाउंट अगर ICICI बैंक में होगा तो ICICI बैंक, बैंक का IFSC कोड जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है ICICI 0001578, और ब्रांच का एड्रेस, जैसे वो दिल्ली में रहते हैं तो मैं ब्रांच का एड्रेस दे दिया दिल्ली। ये हो गया आपको दोस्तों बेनिफिशियरीज डिटेल्स। नेक्स्ट है दोस्तों एकदम नीचे आपको सिग्नेचर करना पड़ेगा। अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो आप सिग्नेचर करेंगे और आपका जॉइंट होल्डर भी सिग्नेचर करेगा। जैसे यहाँ पे मैंने किया है, मेरा मिसेस ने किया है। चेक का डेट लिखा है और जिस दिन मैं कर रहा हूँ उस दिन का डेट, यहाँ पे मैंने अपना एड्रेस दे दिया है। और आप जब हो जाएगा तो बैंक से जो है वो UTR नंबर आप ले सकते हैं, और एक्नॉलेजमेंट स्लिप है ये, तो यहाँ पे वो सील मार के आपको एक्नॉलेज करके दे देंगे। ये है दोस्तों पूरा NEFT करने का तरीका। दोस्तों आशा करते हैं आपको सारा इन्फॉर्मेशन दिया, फॉर्म फिलअप कैसे करना है, तीनों चीज़ों का अंतर क्या है, आपको क्या जानकारी चाहिए था, मैंने आशा करते हैं मैंने सब कुछ आपको बताया है। कुछ छूट गया हो, आपको कुछ क्वेश्चन आ रहा हो मन में, तो कृपया कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। मेरे चैनल को अगर आपको अच्छा लगता है तो उसको जो है आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को, अपने रिलेटिव के साथ उसको शेयर कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, कल के लिए आप सबको बहुत बहुत बधाइयाँ, कल रिजल्ट निकलने वाले इलेक्शन का, तो ऑल द बेस्ट टू द कंट्री। जय हिंद,